नमो नमः सच्चिदानंदरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। एक मित्र ने पूछा है, प्रणाम गुरुजी। गुरुजी, मैं जब ध्यान करता हूँ तो लगभग 10 मिनट के बाद मेरे कंठ से कट कट की आवाज़ आती है, ऐसा क्यों? इसका मतलब क्या है? कृपया मेरा मार्गदर्शन कीजिए। तो ये जो मित्र ने पूछा है कि ध्यान करते, तो बड़ी अच्छी बात है। पहले तो आप ध्यान कर रहे हैं, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ कि आप ध्यान कर रहे हैं। अभी 10 मिनट के बाद मेरे कंठ से कट कट की आवाज़ आती है। देखो, दो बातें हैं, या तो आवाज़ आती है या आपको आवाज़ लगती है। देखो, ध्यान में क्या होता है, अभी आपकी जो स्थिति है ना ब्रेन के हिसाब से, तो यू आर एट द बीटा लेवल। ब्रेन का मैं बात करता हूँ, द ब्रेन फ्रीक्वेंसीज। तो आपकी जो ब्रेन की जो फ्रीक्वेंसीज है वो बीटा लेवल में है। तो जब आप ध्यान में जाते हैं तो आपकी फ्रीक्वेंसी अल्फा लेवल में होती है। अल्फा लेवल इज सच ए लेवल ऑफ द ब्रेन दैट यू कैन फील एनी एक्सपीरियंस, ऐसा समझ लो। तो आप पहले समझ लो कि ये कटकट की आवाज़ सही में आती है या फिर ऐसे आपको लगता है ऐसा। और यदि आती है ना, तो ध्यान में विविध प्रकार के अनुभव होता है, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। अपने जो कंठ है वहाँ विशुद्ध चक्र होता है। मूलाधार स्वाधिष्ठानम मणिपूरकमेव च अनाहतम विशुद्धाज्ञम षडचक्र विमुच्यते। जो चक्र है तो ऐसे ही समझ लो, आप मूलाधार से मीन्स देह तादात्म्य से परे उठ गए। देह अन्नमय कोश को आपने जीत लिया। फिर आता है स्वाधिष्ठान चक्र, प्राणमय कोश को आपने जीत लिया। फिर धीरे धीरे आप आगे उठेंगे तो मणिपुर चक्र, तो मनोमय कोश होगा, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश। फिर आता है अनाहत चक्र, तो वहाँ ऐसे विज्ञानमय कोश पकड़ लो। और फिर ऐसे कंपैरिजन मत करना, ऐसे बुक लेके लिख के मत बैठना कि ये तो मैं ऐसे ही आपसे बता रहा हूँ, ऐसा कि आप साधना में आगे बढ़ रहे हैं। और जैसे आकाश तत्व होता है तो ऐसे आनंदमय कोश पकड़ लो। तो आप पंचकोश नहीं हैं, सुनो, इसलिए मैं बताता हूँ। ऐसे हम लोग सुनते हैं ना कि मनो बुद्धि अहंकारम चित्तानि नाहम। जो ये आप पंचकोश नहीं हैं तो आप पंचकोश से परे जा रहे हैं, ऐसा समझ लो। तो ये अच्छा निशानी है। और ये आप डरो मत। अभयं गुरु सन्नह गुरु प्रजाभ्यो भयन्नः पशु है, आने दो, आवाज आती है आने दो, उससे कोई नुकसान नहीं होगा। यदि आप नहीं चाहते हो तो फिर आप क्या करो, मैं आपसे बताता हूँ। पहले अन्नमय कोश, फिर प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश है। अन्नमय कोश की शुद्धि के लिए अन्न में परिवर्तन करो। फिर प्राणमय कोश को ज़रा दृढ़ करने के लिए प्राणायाम का अनुसंधान करो। मनोमय कोश के लिए आप मानस पूजा कीजिए और अच्छे अच्छे विचार कीजिए। और विज्ञानमय कोश लिए वेदांत है। वेदांत क्या है मैं आपसे बताता हूँ। वो बताता है आपसे कि मैं शुद्ध हूँ, मैं बुद्ध हूँ, मैं पूर्ण हूँ, मैं पवित्र हूँ, मैं अहम ब्रह्मास्मि का बोध कीजिए। और आनंदमय कोश एक गुरु से मंत्र लीजिए। गुरु से मंत्र नहीं लिया होता है तो कोई भी एक मंत्र जाप ऐसे कीजिए जैसे मैं बोलता हूँ। गहरा श्वास लीजिए। ओम नमः ओम नमः ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो नारायणाय ओम नमः शिवाय, ऐसे कोई भी मंत्र। फिर श्वास की जरूरत पड़े तो देखो ऐसे नाक से ही श्वास लीजिए और फिर मुंह से बोलिए। ये जो बात है ना, तो हरिनामानि उच्चारणम पुनः पुनः शतम शास्त्रम एक वाक्यम निज द्वारेण प्राण ग्रहणम। हरिनाम लीजिए लीजिए बारंबार, 100 बात की एक बार श्वास लेत निज द्वार, नाक से प्राण लेकर के आप कीजिए। आपकी जो समस्या होगी तो उसका समाधान हो जाएगा और ध्यान में आप खूब आगे बढ़ो, साधना करते रहो। मैं आपको आशीर्वाद देता हूँ। मे गॉड ब्लेस यू। चलो, अच्छी बात है, आप ऐसा मेरे वीडियो भी देख रहे हैं ना, तो आपको चलो और समाधान भी मिल रहा है, तो ये प्रभु की कृपा है। तो प्रभु को धन्यवाद देना कि हे प्रभु, आपकी कैसी कृपा है। तो देखो, कोई एक गुरु जी इधर बैठे, आप किधर हो ऐसे समझ लो, और आपको मार्गदर्शन मिल रहा है। एक बहन थी, वो कनाडा में थी, उसने मुझे अंग्रेजी में ऐसे पूछा था सब प्रश्न, वो मेल से। फिर मैंने उनको सारे 2-3 वीडियो उनके लिए बना के रख दिया। तो उन्होंने मुझे बताया कि क्या प्रभु की कितनी कृपा है। मैं 6 महीने से प्रार्थना कर रही थी कि हे प्रभु, मुझे कोई सही गुरु मिले और सही मार्गदर्शन मिले और
आर्थिक कोई मुश्किल ही ना हो जाए। तो मैंने ऐसे ही वीडियो बना के उनको जवाब दे दिया। तो चलो, आपकी भी इच्छा होगी कि आपको भी जवाब आप चाहते होंगे करके आपको ये जवाब मिला है। और आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो। मे गॉड ब्लेस यू। ओम नमः। ओम नमः।